बाज़ौक़ समाते आपको देख सकें। नफीस हैदर साहब जी। जी मोहतरमा पढ़ती हूँ। सर बुलंद रखना है। आहा, क्या प्यारी आवाज़ है, क्या मखमली आवाज़ है मोहतरमा। बहुत सीमांचल की खूबसूरत आवाज़ का आप इस्तकबाल करिए। सर बुलंद रखना है, सर नहीं झुकाना है। क्या अज़्म है, क्या हौसला है, वाह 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 वाह। सर बुलंद रखना है, सर नहीं झुकाना है। रास्ते से पत्थर को मोहतरमा अब हमें हटाना। वाह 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 वाह। मोहतरमा मतलब फिर से पढ़िए। हमारे बीच मोहतरमा प्रतिभा यादव जी भी तशरीफ़ ला चुकी हैं, हम उनका भी खैर मकदम करते हैं। जीशान भागलपुरी और तजस्सुस आसफिया साहिबा अपने खूबसूरत कलाम के साथ। किसको? जी मोहतरमा पढ़िए। नाज़िम साहब पढ़ती हूँ। बहुत अच्छा आप पढ़ रही हैं और बहुत अच्छा ये सुन भी रहे हैं। सर बुलंद रखना है, सर बुलंद रखना, झुकाना है। रास्ते से पत्थर को अब हमें हटाना है। बहुत खूब बहुत खूब। रास्ते से पत्थर को अब हमें हटाना, अब हमें हटाना है। देश अपनी ताकत है, देश अपनी ताकत है, बस उसी के बूते पर। देश अपनी ताकत है, बस उसी के बूते पर। जालिमों के जुल्मों से, जालिमों के जुल्मों से देश को बचा। वाह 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 वाह। क्या कहने हैं, वाह बहुत खूब। बहुत बहुत शुक्रिया। जालिमों के जुल्मों से देश को बचाना है। वाह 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 वाह। ये जो पीछे छोटे छोटे बच्चे ये खेल कूद कर रहे हैं, थोड़ा देर के लिए बेटा अभी जवान होने की कोशिश मत करो, जहाँ हो वहीं बैठ जाओ। बड़ी खूबसूरती के साथ अपना कलाम पेश कर रही हैं मोहतरमा तजस्सुस आसफिया साहिबा। ये जवान होने की कोशिश कर रहे हैं, इनको समझाइए और बैठ जाए बिल्कुल। मोहतरमा बहुत ही खूबसूरत कलाम आपको सुना रही हैं। जी इरशाद अली मोहतरमा। गज़ल का मतलब 2-3 शेर हाजिर करती हूँ, मुलाहिज़ा करें। इरशाद अली। ये दिल हमारा असीर गम है, ये दिल हमारा असीर गम है, न जाने क्यों तो खफा सनम है। वाह। ये दिल हमारा असीर गम है, न जाने क्यों तो खफा सनम है। वफा वफा किया है वफा ही करना, वफा किया है वफा ही करना, न रूठना अब मेरी कसम। वाह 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 वाह। क्या कहने हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत खूबसूरत मतला है। ये दिल हमारा असीर गम है, न जाने क्यों तो खफा सनम है।
ये जो स्टेज पर बिना बुलाए हुए लोग बैठे हुए हैं, मैं उनसे इल्तमास करता हूँ, आप बहादुरगंज के अच्छे लोग हैं। ये शुराए कराम के लिए स्टेज सजाया गया है, ना कि हर खास आम के लिए। आप अगर समझदार लोग हैं तो आपके लिए वो जगह बनाई गई है, आप जगहों पर हो जाएं किसी तरह, या तो फिर बैठ जाएं, बिल्कुल खामोशी के साथ आप सुने, किसी तरह की कोई बदनज़मी पैदा ना होने पर बैठ जाए। जो लोग भी खड़े हुए आप भी बैठ जाए। और मैं मोहतरमा तजस्सुस आसफिया साहिबा से गुजारिश करता हूँ, मतला फिर से पढ़िए। आपसे इल्तमास करता हूँ, एक बार जोरदार तालियां बजाकर इजाजत दीजिए। आपकी तालियां कमजोर है, ये बहादुरगंज की तालियां नहीं है। अब लग रहा है, मैं माओ बहनों से भी इल्तमास करता हूँ, आप भी तालियां बजाकर एक औरत का सपोर्ट करिए। और मोहतरमा तजस्सुस आसफिया साहिबा अपने कलाम के साथ, बहुत ही खूबसूरत मतला है। मोहतरमा फिर से पढ़िए। मतला हाजिर करती हूँ फिर से मैं। इरशाद अली मोहतरमा। ये दिल हमारा असीर गुम है, न जाने क्यों तो खफा सनम है। ये दिल हमारा असीर गुम है, न जाने क्यों तो खफा सनम है। वफा किया है वफा ही करना। क्या खूबसूरत आवाज, वाह। वफा किया है वफा ही करना, न रूठना अब मेरी कसम। वाह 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 वाह, ये क्या दिल कहने, हमारा असीर गम है, असीर गुम है, न जाने क्यों तो खफा सनम है। वाह वाह वाह, अच्छा मतलब। तेरी ही खातिर मैं सब कुछ छोड़ा, मिला जो मुझको तेरा सहारा। तेरी ही खातिर मैं सब कुछ छोड़ा, मिला जो मुझको तेरा सहारा। बीरपुर वालों, कुर्बान जाओ। तेरे ही महफिल में आ गई हूँ, आहा, तेरे ही महफिल में आ गई हूँ। बता दो मुझको कि क्या ये कम है। वाह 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 वाह, ये दिल हमारा असीर गम है। बहुत बहुत शुक्रिया। ये दिल हमारा असीर गुम है, न जाने क्यों तो खफा सनम